बड़ी खबर, बड़ी जानकारी दिल्ली से इस वक्त की आ रही है। बड़ी खबर, इंडिया गठबंधन के सांसदों का पैदल मार्च। ये इस वक्त की बड़ी खबर। संसद से विजय चौक तक निकालेंगे पैदल मार्च इंडिया गठबंधन के सांसद। सभी विपक्षी सांसदों के निलंबन के खिलाफ ये पैदल मार्च जो है वो निकाला जा रहा है। अब तक 143 सांसदों को निलंबित किया गया है। शुरू करें। इंडिया पार्टी के सारे नेतागण और यहाँ पर पधारे हुए सारे मेरे मीडिया के दोस्तों, आज हम जो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ये प्रोटेस्ट सरकार के खिलाफ ये आंदोलन है। सरकार ये नहीं चाहती, मोदी जी ये नहीं चाहते और सदन के मुखिया है वो भी नहीं चाहते कि सदन चले। लेकिन मैं माफी चाहता हूं कि जो चेयरमैन साहब ने एक मुद्दा उठाकर हम सारे संसद को उन्होंने एक तरीके से जातिवाद पर लाया है। अरे हम डेमोक्रेसी में बात करना हमारा हक है। हम चुने हुए सदस्य हैं और लोगों के भावना को पार्लियामेंट में बताना पार्लियामेंट मेंबर्स का कर्तव्य होता है, वो हम कर रहे थे। लेकिन यहाँ पर जो घटना घटी लोकसभा में, वही मुद्दे पर लोकसभा और राज्यसभा में हम ये उठाना चाहते थे कि क्या सिक्योरिटी ब्रीच कैसा हुआ, कौन उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और क्यों ऐसा हुआ, इसके बारे में आप सदन को बताइए। और सदन तो ये देश का बहुत बड़ा पंचायत है। अगर आप सदन में नहीं बोलेंगे तो कहाँ बोलेंगे? ये दुर्दैव है कि शाह साहब भी वहां पर नहीं आए हाउस में और प्रधानमंत्री नहीं आए। क्या हुआ इसके बारे में उन्होंने नहीं बताया। तो सदन में बताने की चीजें उन्होंने छोड़कर वो वाराणसी में बात करते हैं, डायमंड हाउस में बात करते हैं, अहमदाबाद में, और रेडियो में अब टीवी पर बात करते हैं, लेकिन सदन में बात नहीं करते। ये सदन का अमर्यादा उन्होंने किया और सदन में आके जो बातें बोलनी थी कानून के मुताबिक, ही शुड कम एंड स्पीक इन द हाउस फर्स्ट, लोकसभा राज्यसभा। इंस्टेड ऑफ दैट he was speaking outside Lucknow, Varanasi and Ahmedabad. Everywhere he is speaking, but he did not turn up in the Lok Sabha or Rajya Sabha. This is really condemnable, and it is also he violated. It becomes a privilege case, but in spite of that, we are repeatedly requesting the chairman of the Lok Sabha, speaker of the Lok Sabha and chairman of the Rajya Sabha. We are requesting you allow us to speak, and we will give some facts and you should explain why this happened, one thing. Secondly, purposely the ruling party people are disturbing the proceedings. 125-30 people of Rajya Sabha member of BJP,
they stood and they were shouting against 10 people. Hardly, yesterday we were hardly 10 people, and we were demanding the discussion and also explanation, but instead of listening, they were shouting against us. And it is first time happened that a parliamentary affairs minister along with 125 people standing in Lok Sabha, Raj Sabha, standing in Raj Sabha, he is giving a speech and 125, 30 people are watching it and they are shouting slogans. This is really, it is, this shows that they don't have faith in democracy. They don't want discussion, debate. That's why we want to tell the people of this country, can a chairman allow all 125, 30 Raj Sabha member, and can he allow this minister to make a statement with such people and making a slogan condemning the opposition party? This is very bad. We'll warn the government. Such things will happen in future also. He should not think that permanently 100 years he is going to live. But he should behave democratically and constitution should be upheld. That is our motto. That's why we are politely protesting. We have put this view before you. Kindly take it. And anybody wants to? Okay. Thank you. अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को आप We are protesting in Jantar Mantar, and all party people will be there. All our India party's leaders, those who are available here, they will participate here, and throughout country, in state headquarters, district headquarters, they will protest against this immoral, illegal behavior of this government. Kharge sir, BJP is saying that opposition is not in the house, that means the business is happening in the house, bills are getting passed. अगर यही है तो सबको बाहर डाल के तुम अकेले ही करो. हाँ? They have thrown out everybody. रहे थे और सीधे तौर पर उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन के तमाम जो सांसद हैं वो यहाँ पर प्रदर्शन यहाँ पर कर रहे हैं. मार्च यहाँ पर निकाला जाएगा और सदन के बाहर आपने देखा किस तरीके से जो ये प्रदर्शन है वो यहाँ पर किया गया. उन्होंने कहा कि दरअसल सदन में जो बीजेपी के सांसद है वो सदन को चलने ही नहीं देना चाहते हैं. जब तक ये फैसला होगा, अभी तो प्रोटेस्ट चल रहा है, उसके बाद क्या सभी मिलके जो वो फैसला करेंगे फिर आप लोग वापस पार्लियामेंट चले जाएंगे. ये अभी वो बताएंगे जो सलाहकार है. After the BJP has assumed power, we are experiencing only despotism. The parliament, which is the temple of democracy, which is meant for debate and deriving solutions, the opposition parties are not even allowed to speak. This we have never experienced. The past, I am here for nearly 2 decades. One can recall that when the terrorist attack in 2001 happened and took away some lives, the very next day there was a very elaborate debate in the parliament. Now that we demand nothing but a statement from the Home Minister as what happened and what actions have been taken. This is very genuine, nothing unfair, whereas that demand has not been accepted by the chair and by the government, whereas they make whatever they want to, any statement, the leader of the house or the parliamentary affairs minister or anyone for that sake, and any observations made against the opposition parties are being aired repeatedly, giving a wrong impression among the people that we are all misbehaving, unruly, and we are disrupting the proceedings of the house. No, we are just asking for an opportunity to speak and let out our views, and we need a statement and an explanation from the government. That is very genuine, but for that we are not prepared to relent, and we are fighting
though 144 MPs have been suspended. Shiva sir, the government is saying, Prahlad Joshi said that the high-level inquiry is going on. They are willing to talk about it, but the Where did he say that? Where did he say that? He said it at the parliament. No. We asked the Home Minister, who is in charge of the security of the nation, what is wrong in that? The Parliament is supreme. The executive is accountable to the Parliament. They should respect the. If the Parliament is not sessions, okay, they make a statement anywhere. But here we are all here. The Parliament, the very big forum is there. It's an entity. They are not prepared to respect that. So people should understand. Why? What prevents them from coming to the Parliament and making a statement and giving explanations? Even that sort of simple courtesy they don't have. Thank you, sir. तो विपक्षी सांसदों का वक्तव्य जो है वो आप यहाँ पर सुन रहे हैं और उनका कहना है कि हम बस यही चाहते हैं कि इस पर चर्चा हो। जो संसद में सुरक्षा चूक हुई है उस पर चर्चा यहाँ पर होनी चाहिए और उसी मांग को जो है उस सदन के अंदर हमारे सुना नहीं जा रहा है। और यही वजह है कि आप देखिए हाथों में ये बैनर जो लिए ये तमाम जो विपक्षी सांसद वो भी यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और उनके तरफ से यहाँ पर आज ये प्रदर्शन इंडिया गठबंधन के सांसदों का भी प्रदर्शन आप देख पा रहे हैं। सदन के बाहर जो है वो अलग से यहाँ पर देखने को मिला है और ये आप देख सकते हैं सेव डेमोक्रेसी लोकतंत्र बचाओ कि ये पूरा जो बैनर है पोस्टर है वो यहाँ पर लिए इंडिया गठबंधन के जो तमाम सांसद हैं वो यहाँ सदन के बाहर मार्च निकालते हुए तस्वीरें आपको संसद भवन से सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तो निलंबन पर विपक्षी उनका हंगामा, सदन नहीं चलाना चाहती सरकार, ये कहना है मल्लिकार्जुन खड़गे का। अगर यही सही है तो अकेले संसद चला लो, इस बात का उन्होंने जिक्र किया। सरकार के रवैये पर कल देशव्यापी प्रदर्शन किया जाएगा, ये विरोध सरकार के खिलाफ है। खड़गे का बयान आप सुन पा रहे थे। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अभी जो मीडिया से बातचीत की उसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि सदन के अंदर हमें विपक्षी सांसदों को बोले नहीं दिया जाता है और जब चर्चा की मांग यहाँ पर की जाती है तो फिर इस तरह के निलंबन की प्रक्रिया जो है वो थोप दी जाती है। तो आज आप देख पा रहे हैं सदन के बाहर ये विपक्षी जो सांसदों का इंडिया गठबंधन के सांसदों का ये मार्च जो है वो यहाँ पर निकाला जा रहा है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। सेव डेमोक्रेसी लोकतंत्र बचाओ का ये पोस्टर और हाथों में बैनर लिए ये मार्च जो है वो निकाला जा रहा है। आपको तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। तो तमाम देखिए आप पक्षी जो सांसद हैं वो यहाँ पर इस पोस्टर को आगे लेकर चल रही हैं। सेव डेमोक्रेसी लोकतंत्र बचाओ का ये नारा जो है वो यहाँ पर लगाया जा रहा है। और इससे पहले आपने मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को भी सुना। उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि किस तरीके से लोकतंत्र की हत्या सदन के अंदर की जा रही है। उनका कहना है कि जब पक्षी सांसद protesting against the brutal killing of the democracy, it's all written here. The democracy. ये सब इंस्टीट्यूशन और इंस्टीट्यूशन की इज्जत हम हमेशा रखते हैं। सदन में इससे कुछ हुआ नहीं, जो हुआ TV9 थोड़ा नीचे, TV9 वो देश के इतिहास में आज तक पहले कभी हुआ नहीं। 150 एमपीज को सदन के बाहर निकलने का हिस्टोरिक काम ये दोनों सदन में हुआ था। खाली एक ही दीवान थी कि 4-5 दिन पहले कुछ लोग सदन में आए कि जो सदन के सदस्य नहीं थे तो कैसे आए, किसका पास उनको मिला। इस पर सरकार की तरफ से कुछ बयान कोई स्टेटमेंट इसकी आवश्यकता थी। वो सदन का वो अधिकार था, उस स्टेटमेंट हमने मांगा, वो देने की तैयारी नहीं थी कि स्टेटमेंट के लिए इंसिस्ट किया तो कीमत यही मिली कि सदन के लोगों को जो स्टेटमेंट मांगते थे, जो मंत्री ने सदन में आकर बात करने की आवश्यकता कहते थे,
इन सभी लोगों को निकाल दिया, इनके खिलाफ सख्ती का कदम उठाया। ये बात आज तक इस सदन में कभी हुई नहीं। मुझे चाहे विधानसभा हो या पार्लियामेंट हो, वहाँ ज्वाइन होने के बाद विदाउट ए सिंगल डे गैप 56 साल हो गए। लास्ट 56 years I am a member of this or that house, and I never seen this type of opposition. इसकी भी कुछ जिम्मेदारी रहती है। अब अपोजिशन को नज़रअंदाज करके दूर रखे सदन का कारोबार करना चाहते हैं। आपको जो करना है उसी तरह से करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, क्योंकि देश की जनता ये सब देखी है और इसकी ज़बरदस्त कीमत देश की जनता उसी समय पर वसूल करेगी, इसका मुझे पूरा विश्वास। पवार साहब, कल्याण बैनर्जी की जो मिमिक्री थी वो सही था या गलत था? राहुल गांधी का वीडियो बनाना ठीक ही बात है, तो सदन में ठीक है। सदन के बाहर कुछ हुआ तो इसमें अभी यहाँ मैंने कुछ किया तो इसकी जिम्मेदारी मेरे या मेरे भारतीय नेता के ऊपर आएगी। और सदन के बाहर किसी ने कुछ किया इस पर बहस हो सकता है, क्योंकि वो काम सदन का नहीं था, सदन का बाहर था। और इसलिए यहाँ तक ले जाना कि समझो मेरे खिलाफ कुछ हो गया तो मैंने ये कहना मैं मराठा हूँ, मैं किसान हूँ, मराठों का अफवान है, किसानों का अफवान है। मुझे लगता है कि हम हमारे कौम के, हमारे प्रोफेशन के इज्जत करते हैं, हम कभी नहीं करेंगे। तो अब ये डेडलॉक खत्म कैसे होगा? विपक्ष सड़कों पर है, सरकार प्रदर्शन कर रही है, खत्म होगा कैसे डेडलॉक? जिन्होंने बाहर निकलने का काम किया उन्होंने सोचना चाहिए। 150 लोगों को बाहर निकाला, एक अच्छी बात है। डायलॉग रखना चाहिए, डेमोक्रेसी में डायलॉग के बिना सरकार चलती नहीं, तो यहाँ डायलॉग करने की फुर्सत भी नहीं। आपको जिस तरह से लगातार बिल्स पास हो रहे हैं उसको आप क्या कहना चाहिए, क्योंकि इतनी भारी संख्या में ऑपोजिशन के एमपीज को सस्पेंड कर दिया और उसके बाद महत्वपूर्ण कानून पास हो गए आईपीसी से जुड़े हुए। सीधी बात है, उनको कुछ करना है, इसमें वही सुनना यही उनको पसंद नहीं। कोई भी कानून सदन के सामने जब आता है और अपोजिशन की बात रखने का मौका नहीं देंगे, इस तरह से आप कानून पास करेंगे तो आप पास कर सकते हैं, मगर ये बात उचित नहीं है कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की बेइज्जत है। पवार साहेब, काँग्रेसच्या इतक्या खासदारांचं निलंबन झालं, पर्याय काय आता या सगळ्यावरती काय वाटतंय तुम्हाला की राष्ट्रवादी काँग्रेसने कधी आचारसंहिता तोडली नव्हती किंवा निलंबन झालं नव्हतं आतापर्यंत आणि पहिल्यांदा असं घडतंय? सांगितलं ना कि जो कुछ हुआ, जो आज तक कभी फाइनेंशियल हिस्ट्री में हुआ नहीं था, ये काम इस सरकार ने किया है। और मुझे पूरा भरोसा है कि देश की जनता उसको जो कुछ सबक सिखाना हो वो उचित समय पर सिखाएगी। पण सर, आता पर्याय काय? बहिष्कार की राजीनामे? सामूहिक। और स्पर्श शर्मा संवाददाता हमारे साथ इस बीच जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। स्पर्श, संसद में गतिरोध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। देखिए, बिल्कुल संसद के अंदर गतिरोध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है और सांसद आज संसद से बाहर निकलकर सड़क पर आकर जो है प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। विजय चौक पहुंचे हैं तमाम सांसद, जिस तरीके से निलंबन होता हुआ नजर आया सांसदों का, उसी की जो है उसको लेकर प्रोटेस्ट जो है फिलहाल यहाँ पर किया जा रहा है। और सीधे तौर पर आरोप यह है कि एक जो विपक्ष है उसको जो है बाहर कर दिया गया और मनमाने तरीके से कुछ जो बिल है वो सरकार जो है लाती हुई जो है नजर आ रही है। ये आरोप भी जो है यहाँ पर लगाया जा रहा है। तो फिलहाल अभी भी अगर तमाम सांसदों की बात की जाए, कांग्रेस तमाम के समेत जो विपक्षी दल है उनके तमाम सांसद जो है फिलहाल प्रोटेस्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया स्पर्श शर्मा इस तमाम जानकारी के लिए। तो संसद में गतिरोध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा और ये मार्च आप देख पा रहे हैं तमाम विपक्षी सांसदों का।